जिहड़ियां साडे अपोजिट पार्टियां उन्हां कोले सहा नहीं जा सकदा कि डिवेलपमेंट कांग्रेस सरकार ने इन्नी कराती भी असीं किसे ना किसे बहाने दे नाल इन्हां नूं घेरन की कोशिश करिए, इन्हां दे कोई ना कोई ऑब्जेक्शन लाइए ताकि लोगों के गलत प्रचार जा सके। समस्या खत्म हो जानी है, सारे हल हो जाने, मैनू इस बारी वोट पाओ, मैं ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਈ। ਮੈਂ ਪੁਰਾਣਾ ਟਿਊਬਲ ਫਿਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਤਾ, ਹੁਣ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਤਾਂ ਕਹਿਣਾ ਹੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਸ਼ਰਾਰਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਮਜਬੂਰ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਤੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਦੇ ਜਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਦੇ। ਪੂਰਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਇਸ ਕਰਕੇ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਖੰਭੇ ਆਪਣੇ ਦੁਕਾਨਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਲਗਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਖੰਭੇ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਖੰਭੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਤਾਂ ਤਾਰ ਲੱਗਣੀ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅੰਡਰਗਰਾਊਂਡ ਪਾ ਦਿਓ, ਅੰਡਰਗਰਾਊਂਡ ਉੱਥੇ ਪੈ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਸੀਵਰ ਵੀ ਪਿਆ, ਵਾਟਰ ਸਪਲਾਈ ਪਈ ਹੈ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਫਿਰ ਬਰਸਾਤ ਆਏਗੀ, ਫਿਰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਦੁਰਘਟਨਾ ਘੱਟ ਜਾਊਗੀ। ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਖੰਭੇ ਲੱਗਣੇ ਆ ਪਰ ਆਪਾਂ ਐਡਜਸਟਮੈਂਟ ਕਰ ਲਈਏ, ਦੋਨਾਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਖੰਭਾ ਲਾ ਦਈਏ, ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਮੰਨ ਲਈ ਸੀਗੀ। ਕਿ 2 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਬਿਜਲੀ ਦੀ ਖਪਤ ਪੂਰੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜੀ ਨੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੱਤੀ ਦੀ ਇਕਦਮ ਹੀ ਸ਼ੋਰਟੇਜ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਸਰ। ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਵਰਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਨਾਲ ਜਾਂ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦੇ ਕਹਿਣ ਦੇ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਅੱਜ ਹਾਲਾਤ ਇਹ ਨੇ ਕਿ ਗਰਮੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਗਰਮੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਲੋਡ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ। 2-3 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਪਰ ਹੱਲ ਹੈ ਉਹ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਬਿਜਲੀ ਸਾਨੂੰ ਪੂਰੀ ਮਿਲੇਗੀ, ਕੋਈ ਕੱਟ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗਾ, ਇੰਡਸਟਰੀ ਵੀ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਚੱਲੂਗੀ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਵੀ ਉੱਦਾਂ ਚੱਲੇਗੇ। ਨਮਸਕਾਰ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਲੀਡ ਅਪ ਸੋਸ਼ੀ ਨਿਊਜ਼ ਅਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਅੰਕਿਤ। 2022 ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਇਸੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਈ ਵੱਖ ਵੱਖ ਪਾਰਟੀਆਂ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਾਂਗਰਸੀ ਹੋਣ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਬੀਜੇਪੀ ਹੋਣ, ਚਾਹੇ ਅਕਾਲੀ ਹੋਣ, ਉਹ ਵੱਖ ਵੱਖ ਪਾਰਟੀਆਂ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਕਈ ਆਪਣੇ ਵਾਅਦੇ ਪੂਰੇ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਸੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਜਲੰਧਰ ਸੈਂਟਰ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿਧਾਇਕ ਰਜਿੰਦਰ ਬੇਰੀ ਹੋਣਾਂ ਕੋਲ। ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਜਾਣਾਂਗੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ 2022 ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਦੋ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਵਾਇਰਲ ਹੋਈ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਕਟਿੰਗ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਲੜਕਾ, ਕਿ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਵਾਅਦੇ ਪੂਰੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਾਂ ਪਾਣੀ ਦੇ ਟੈਂਕੀਆਂ ਲਗਾ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਕਈ ਹੋਰ ਵੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਬਾਰੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਕਿ ਸਰ ਉਸ ਦਿਨ ਕੀ ਮਾਮਲਾ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਰ ਨਮਸਕਾਰ ਸਰ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ। ਮੈਂ ਲੀਡ ਅਪ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਹੋ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਏ ਹੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਥੈਂਕਸ ਕਰਦਾ, ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ। ਅਤੇ ਸਰ ਮੈਂ ਆ ਜਾਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ, ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਅਵਤਾਰ ਨਗਰ 'ਚ ਇੱਕ ਪਾਣੀ ਦੇ ਕੋਈ ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਦਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਪੰਗਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਜਿਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਵੀ ਪਹੁੰਚੇ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਸਰ ਉਹ ਇੱਕ ਲੜਕੇ ਵੱਲੋਂ ਸਰ ਤੁਹਾਡੀ ਐਕਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਗਈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਵੋਟ ਪਾਓ। ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਐਕਟਿੰਗ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਵੋਟ ਪਾਓ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਇੰਨੇ ਵਾਅਦੇ ਪੂਰੇ ਕਰ ਦੂੰਗਾ। ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਦਿਲਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉਹ ਸਰ ਕੀ ਮਾਮਲਾ ਸੀਗਾ, ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਸਰ, ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਇੰਨਾ ਗੱਲ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਵੱਧ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ। ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਅਸੀਂ ਐਕਚੁਲੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕਪੁਰਾ ਈਸਟ ਦੇ ਏਰੀਆ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਬੜੀ ਦੇਰ ਦਾ ਪੁਰਾਣਾ ਲੱਗਾ ਸੀਗਾ ਜਿਹਦੀ ਮਿਆਦ ਖਤਮ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਸੀ, ਔਰ ਉਹਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਬੋਰ ਕਰਵਾ ਕੇ ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਉਹ ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਪਾਣੀ ਪ੍ਰੋਪਰ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਉਹਦੀ ਪਾਈਪ ਇੱਕ ਦੋ ਵਧਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਚਲਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ। ਉਸ ਦੌਰਾਨ 1-2 ਦਿਨ ਲੱਗ ਗਏ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ 2 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਈ ਪਾਣੀ ਦੀ। ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਪੁਰਾਣੇ ਵਾਲਾ ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਸੀਗਾ ਉਹਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਕਿਸੇ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਤੱਤਵ ਨੇ ਆ ਕੇ ਉਹਦੀਆਂ ਤਾਰਾਂ ਕੱਟ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸੀ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਉਸ ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਦੀਆਂ ਪੁਰਾਣੇ ਵਾਲੇ ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਦੀਆਂ ਤਾਰਾਂ ਕੱਟ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਮੈਸੇਜ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਰਜਿੰਦਰ ਬੇਰੀ ਜਿਹੜਾ ਵਿਧਾਇਕ ਇਸ ਏਰੀਏ ਦਾ ਉਹਨੇ ਤਾਰਾਂ ਕਟਾ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਡਾ ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਬੰਦ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ, ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਹੈ ਰਜਿੰਦਰ ਬੇਰੀ ਨੇ ਬੰਦ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ, ਜੇ ਵੋ ਮੁੜ ਕੇ ਉਹ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਵਾਲੇ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਗਏ ਕਿ ਬੇਰੀ ਨੇ ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਤੁਹਾਡਾ ਬੰਦ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ, ਜਦਕਿ ਮੈਂ 15 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਉੱਥੇ ਨਵਾਂ ਇੱਕ ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਦਾ ਬੋਰ ਕਰਾਇਆ, ਨਵਾਂ ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਚਾਲੂ ਕਰਤਾ। ਤਕਨੀਕੀ ਹੈ, ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਈ, ਉਹਨੂੰ 1-2 ਦਿਨ ਲੱਗ ਗਏ, ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਈ। ਮੈਂ ਪੁਰਾਣਾ ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਫਿਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ, ਹੁਣ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਤਾਂ ਕਹਿਣਾ ਹੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਸ਼ਰਾਰਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਮਜਬੂਰ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਤੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਦੇ ਜਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਦੇ। ਉਸ ਏਰੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਜਿੰਨੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਅਸੀਂ ਕਰਾਈ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ ਹੀ ਕਦੀ ਇੰਨੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਹੋਈ ਹੋਵੇ। ਹੁਣ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੂਸਰੀਆਂ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਪਾਰਟੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੇ ਅਪੋਜਿਟ ਪਾਰਟੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸਹਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕਿ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇੰਨੀ ਕਰਾਤੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਬਹਾਨੇ ਦੇ ਨਾਲ
इन्हां नूं घेरन की कोशिश करिए, इन्हां दे कोई ना कोई ऑब्जैक्शन लाइए ता कि लोगों के गलत प्रचार जा सके। सर जिन्हें हुण तुसीं ओपोजिशन की गल की है, सर तुहानूं लगता हुण जिन्हां वोटां नेड़े आ रही हैं कोई ना कोई चाहे वह बीजेपी हो चाहे वह अकाली हो, एक छोटी जी जिंदा मान लो कि हल्की जी लड़ाई हो रही है उन्होंने एक हल्का जहा वीडियो बना के उन्होंने सोशल मीडिया से वायरल कर देंगे ताकि उस पार्टी की बदनामी हो सके, चाहे वह बी कांग्रेसी का कोई ना कोई हो बीजेपी का हो। सर ये बिल्कुल तुहाडी गल ठीक है कि जो जो इलैक्शन लागे आ रहे हैं कोई ना कोई अपोजिशन वाले अपने आप नूं लोगों के लियाण वास्ते कोई ना कोई किसी ना किसी ढंग के नाल वीडियो पा रहे ता कि पंजाब सरकार दी पंजाब दे विच कांग्रेस की बदनामी की जाए। जो कांग्रेस ने कम किए है वो तुहाडे सामने है। डिवेलपमेंट पक्षों आप गल करिए कोई भी इहो जिहा एरिया नहीं गा जिथे किसी तरीके दे नाल असी पानी मुहैया ना कराया होवे, बच्चों खेडण वास्ते ग्राउंड ना दिती होवे, कोई सड़क ना बनाई होवे, कोई भी काम इहो जिहा पेंडिंग असी नहीं रहन दिता पिछले 4.5 साल दे विच। हुण अपोजिशन दे कोलों कोई होर मुद्दा ही नहीं गा, वह जाण बुझ के कोई ना कोई मुद्दा क्रिएट करदे तां कि असी लोकां दे विच जाइए। आ हुण थोड़े दिन पहलां जिहड़ा इन्होंने वीडियो वायरल किया मेरे ते, जे मैं गलत हुंदा जां मैं कोई गलती कीती हुंदी जां मैं लोकां दे विच ना विचरा हुंदा मैं मौके ते जाना ही नहीं सी, मैं डरदे रहना सी वी मैं जदों की करांगा उत्थे जाके लोकी मेरे गल के, जदों भी उन्होंने उत्थे धरना लाया धरना ला के उन्होंने कहा कि साडे पानी कटा दिता, मैं उस वेले मौके ते पहुंचा, मैं मौके ते लोकां नूं पब्लिक नूं दस्सिया कि इहदी जगह ते असीं नवां ट्यूबवैल ला दिता, बोर भी करता, तकनीकी एक दो दिन वास्ते खराब हो चुका जिंदे करके आपां नूं इह प्रॉब्लम आई आ। और जदों मैं मौके ते पहुंचा उस वेले अपोजिशन वाले कोलों कोई गल नहीं सी, कोई बात नहीं सी, एवें एक लड़का जिहड़ा शरारती तत्व सीगा उन्हूं जाण बुझ के मेरे सामने खड़ा करता ता कि इस माहौल नूं किधर गलत तरीके दे नाल पेश करो। पर लोग जानते हैं, लोगों नूं मेरी छवि बारे भी पता है, लोगों नूं मेरे काम बारे भी पता है कि मेरा किस तरीके का काम करना। मैं तो कदे भी जिहड़ा भी चाहे कोई महल्ले का काम है कोई एरिए का काम है कदे भी रह नहीं दिता। ते सर इस तो इलावा सर एक गल होर जानना चाहिए कि सर थोड़े दिन पहला रैनक बाज़ार दे विच तुसी खंबे लगाने लई पहुँचे सी ते उत्थे शशि शर्मा जी भी आए सी, उन्हां नाल भी काफ़ी माहौल गर्मियों गर्मी हो गया सी ते पूरा बाज़ार तुहाडे खिलाफ़ इस करके खड़ा हो गया सी कि आपां खंबे अपने दुकानों के बाहर नहीं लगाते हैं। सर इस दे बारे अपना की कहना सर? असी जिहड़ा भगवान वाल्मीकि चौंक तों लै के पीर बोदलां बाज़ार तक एक नवीं वायर वड्डी वायर पाउण दा काम शुरू कराया सीगा। ये काम लगभग 4 करोड़ रुपए का, इसकी लागत 4 करोड़ रुपया, क्योंकि जो पिछली बारी पिछले साल की मैं गल करदा वा बरसात दे विच एक लड़का एक उनका फादर साइकिल ते जा रहे थे, गरीब बंदे से गरीब परिवार तो, और बरसात करके एक तार टुट के पानी दे विच डिग पई जिंदे नाल वो लड़के और लड़के दे फादर की मौत हो गई सी, और सारे का सारा बाजार इकट्ठा होया सीगा कि ये बड़ा माड़ा काम होया। मैं भी उस वेले मौके ते गया सीगा। उस तो बाद 2-3 वड्डियां दुकाना पीर बोदलां बाज़ार दियां बजाजी दियां दुकाना होलसेल दियां वो तारां करके ही तारां दे शोर्ट सर्कट करके ही उन्हां नूं अग लग गई और पूरे का पूरा करोड़ों रुपए का नुकसान होया सी। उन्हां नूं मद्देनज़र रखदियां असी वड्डी वायर पाउण दा प्रोग्राम बनाया सीगा और असी वो कम शुरू करवाउण वास्ते बिजली बोर्ड नूं कहा सी और कम शुरू करवाया सी। शशि शर्मा जी उत्थे मौके ते पहुँचे, बाज़ार वाले भी उन्हां दे नाल आए भी खंभे जिहड़े हुण खंभे तो बगैर तो तार लगनी ने, ये कहिंदे अंडरग्राउंड पा दिओ, अंडरग्राउंड उत्थे पै नहीं सकदे क्योंकि उत्थे सीवर भी पिया, वाटर सप्लाई पई है, कल नूं फिर बरसात आएगी फिर कोई ना कोई दुर्घटना घट जाऊगी। असीं कहा भी खंभे लगने हैं पर आपां एडजस्टमेंट कर लईए, दोनों दुकानों के विचकार खंभा ला दईए, और लोगों ने मेरी गल मन ली सीगी, उन्होंने कहा भी ठीक है साडे वास्ते तुसीं कम कर रहे हो। और लोगों ने आप कोल खड़े होकर मेरे नाल उस एरिए दे कौंसल शहरी चढ़ावरी सी, उन्होंने आप कोल खड़े होकर सारे खंभे लवाए और अज बाज़ार वाले खुश ने, वो कहिंदे भी ठीक है तुसीं साडे वास्ते कम किया, ये जरूरी भी सीगा। ते सर एक छोटा जिहा होर क्वेश्चन कि सर तुहानूं भी पता इस टाइम बिजली का मुद्दा भी इस टाइम बहुत जोरां नाल भखिया होया है ते पेट्रोल के दाम भी इस टाइम 100 तो उपर हो गया पेट्रोल का रेट भी, तो सर बिजली दे सर तुसीं भी देखोगे दो दिन जदों दे केजरीवाल जी चंडीगढ़ का दौरा करके गए ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की सी कि जी 300 यूनिट बिजली माफ़ की जाऊगी एक बार मेरी सरकार आ लें दो, तो सर उस तो बाद तुहानूं लग रहा है कि सर कि एक तरह का जिंदा ना कैप्टन सरकार नूं कि उन्हां दी सरकार इस तरीके नाल जा रही है या की हो गया कि जिहड़ी उन्होंने पंजाब दे विच ब्लैकआउट ही करनी शुरू कर दित्ती। तुसीं देखोगे रात नूं लाइट चले जाती है, दोपहरे भी हुण काफ़ी टाइम लंबे लंबे कट लगने भी शुरू हो गया, मकसूदा भी कल सर काफ़ी हंगामा होया रोड जाम की गई, अज सवेरे भी सर तुसीं देखिया होगा काफ़ी लोगों ने रोड जाम की कि लाइट नहीं हैगी बिजली नहीं हैगी सर इस क्योंकि 2 दिन पहला तो बिजली की खपत पूरी चल रही थी, जदों का केजरीवाल जी ने बयान किया उस तो बाद बत्ती की एकदम ही शॉर्टेज कर दी गई सर।
नहीं इहो जी कोई गल नहीं, केजरीवाल वरां दे बयान नाल जां केजरीवाल दे कहिण दे नाल पंजाब सरकार वल्लों कोई इहो जिहा काम नहीं कीता। अज हालात इह ने कि गर्मी बहुत ज़्यादा पै रही है, जदों गर्मी ज़्यादा पैंदी है तो बिजली का लोड भी बहुत ज़्यादा वध जांदा, पानी जिहड़ा बहुत थले डाउन हो जाता है, ए सी चलन लग जाते, जिते दो ए सी चलते उत्थे चार ए सी चलन लग जाते, दिन रात चलते हैं, बिजली की खपत ज़्यादा वध जांदी। इहदे नाल नाल जिहड़ी धान की बिजाई है वह भी पिंडां दे विच शुरू हो गई है, पिंडां वालिआं नूं भी पानी की इस वेल सख्त लोड़ है क्योंकि गर्मी बड़ी पै रही है। एक दो दिन मैं भी मानना वा कि एक दो दिन सानू हो गए बिजली की बहुत वड्डी प्रॉब्लम आई है, साडे कट भी वड्डे वड्डे लगने शुरू हो गए है, लेकिन मजबूरी है बिजली बोर्ड की कि असी किसानों नू बिजली जिहड़ी है पूरी देनी है। और अज असी इंडस्ट्री की भी बिजली बंद की है, उन्होंने भी 5-6 घंटे वास्ते इंडस्ट्री भी बंद किया कि बिजली की घाट होने करके तुसी अपनी इंडस्ट्री भी 7-8 घंटे घट चलाओ। 2-3 दिन के बिजली का जिहड़ा प्रोपर हल है वो हो जाएगा, बिजली सानू पूरी मिलेगी, कोई कट नहीं लगेगा, इंडस्ट्री भी उदा ही चलूगी, लोगों के कारोबार भी उदा चलेंगे। एक दो दिन सानू होर ये बिजली के कट्टों का सामना करना पाऊ। तो सर अज भी ना एक लाइव लोगों ने काफ़ी चलाया, कई चैनल से लाइव चलिया कि ना पाइपा की काफ़ी दिक्कत चल रही है कि लोगों के घर के बाहर पाइपा पई हुई, हाल तक पाइपा का कोई अंडरग्राउंड काम नहीं हो रहा, पाइपा भी खराब हो गई, सड़क काफ़ी दिन हो गए टुटिया, तो कोई उत्थे काम नहीं हो रहा, या तो सड़क प्रॉपर तरीके बनवाई गई कि सर तुम्हें नहीं लगता कि सर इलेक्शन भी आने वाले कि वो पाइपा का काम जल्दी तो जल्दी करवाया जाए सर? पाइपा जो वाटर सप्लाई की गल करते हो, सरफलस वाटर जोड़ा असी नहरों तो पानी लैके लोगों को 24 घंटे सप्लाई करना, वो साडा काम शुरू हो गया, असी उनका उद्घाटन भी किया, कई एरिए जड़िया वड्डिया पाइपा असी पवा भी दित्तियां सीगियां, लेकिन जिथे जिथे नवी सड़क बनी है असी सारे ही MLA साहबान ने यह गल की कि जिथे जिथे नवी सड़क बनी है उस सड़क नहीं तोड़ा जाएगा, उत्थे पाइपा नहीं असी पाँ दें, जिथे पुरानी सड़क बनिया या साडा एसटीमेट बनया असी नवी सड़क बनानी है उत्थे उत्थे असी पाइपा का काम शुरू करवाता, और तकरीबन काम चल भी रहा, जिथे नवी सड़क बनी असी बिल्कुल नहीं तोड़न देंगे, जिथे असी पाइप पा रहे नालों नाल सड़क भी नवी बनाने की कोशिश कर रहे, नवी बना रहे हैं। और ये जिहड़ा सरफलस वाटर है बड़ी वधिया गल है, ये 24 घंटे सानू पानी मिलना है, जिदा असं हर वेले मोटर चलाने हैं या 2 घंटे सवेरे आता 2 घंटे बिल्कुल बंद हो जाएगा, 24 घंटे सानू पानी मिलेगा, और इन बिजली की खपत भी घट जाएगी। असी 3-4 जगह शहर के पानी डंप भी करना, जिथे पानी असी इकट्ठा करा, जे एक दो दिन पानी पिछों नहीं भी आएगा तो पानी असी यूज़ कर सकते हैं। बड़ा वधिया साडी पंजाब सरकार का एक बहुत वधिया मैं कहना काम वाटर सप्लाई के उपर है, क्योंकि ज पानी हर रोज़ पानी थले जा रहा, नीचा हो रहा है, और आने वाले टाइम के सानू पानी की बड़ी वड्डी किल्लत आनी है, और उस किल्लत नू खत्म करने वास्ते ये जिहड़ा असी नहरों तो पानी लैण वाला प्रोजैक्ट शुरू किया, ये असी जल्दी तो जल्दी कामयाब करा। सो आ सन साडे नाल जलंधर सेंट्रल हल्के के विधायक रजिंदर बेरी जी, जिन्होंने एक वायरल वीडियो का अपना स्पष्टीकरण भी अगे रखे, तो होर भी कई चाहे वह बिजली का मुद्दा हो पानी का मुद्दा हो उसनों लैके भी कई गल्लां साडे नाल सांझियां कीतियां। सो होर वधेरे खबरां लई साडे चैनल दे नाल बने रहो, कैमरामैन नरिंदर दे नाल अंकित दी रिपोर्ट जलंधर।